देखो ये आदमी अपनी बिल्ली को किस प्रकार से पन्नी में उठाकर डस्टबिन के अंदर डाल देता है। पर जब ये आदमी अपनी बिल्ली के पास जाता है पन्नी में डालने के लिए उसको, तब ये बिल्ली किस प्रकार से उसको मारने के लिए कराटे कुंफू का वो दिखाने लगती है। देखिए आगे। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब कैरी भाई की बात तो माननी ही पड़ेगी ना। अब कैरी भाई की बात नहीं मानोगे तो पता है क्या होगा।